अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक है, सब खैरियत से हैं। आज हम बड़े दिनों बाद व्लॉग बना रहे हैं, तो आज हम आपको दूसरी गाड़ी के साथ मिल रहे हैं। आज हमने जाना है, कौन सी ट्रिक पे जाना है? F16 पे। वो सामने उसका बोर्ड नज़र आ गया। तो आज हमारे पास गाड़ी भी जो है ना मैनुअल ही है। ये इसका जो है ना ऑफ रोड स्टार्ट हो चुका है। आज हम चाइना की गाड़ी से ट्रिक का सफर करेंगे इंशाअल्लाह। गाड़ी का मजा नहीं है ऑफ रोड में, बहुत हल्की गाड़ी है, ग्रिप नहीं कर रही है रोड पे। रोड ग्रिप इसकी अच्छी नहीं है। इस गाड़ी का नाम है चगान हंटर। आपको इसको बाहर से भी इसकी लुक दिखा देता हूँ रोड पे चढ़ के। तो मुझे तो नहीं पसंद आई ये गाड़ी इस तरह ऑफ रोड पे। ऐसे आप दूसरे जो है ना स्किड रोड पे नहीं अच्छी, दूसरे जो है ना कारपेट रोड पे मज़ा करती है ये गाड़ी। मैंने ड्राइव किया और उसकी एवरेज बहुत अच्छी है, डीजल की बहुत ज़्यादा अच्छी है। डीजल की एवरेज और कंफर्टेबल इतनी नहीं है, सीटें इसकी इतनी कंफर्ट नहीं है हाईलैक्स के मुताबिक। देखिए फॉर्च्यूनर आ रही है कैसे बैठ के आती है रोड पे, और ऐसे तो जो है ना डांसर कार बनी हुई है। आपको भी दिखाते हैं बाहर इधर रोड पे खड़ी काट के दिखाते हैं आपको इसका बाहर वाला व्यू। आए हुए बाहर तो हवा ही बहुत तेज है। गंदी हुई है यार। चगान हंटर कैसे उड़ रही है इसमें। ओए होए इसको अभी भूल जाते हैं, इसका क्लच पकड़ना ही मैं भूल जाता हूँ। काफी दिनों से चला ही नहीं है ना। साउंड बहुत प्यारा है इस गाड़ी का।
6 फॉरवर्ड गियर है इसका। और ये हम हैं, थोड़ी सी देर बाहर निकले हैं तो और हमारा हाल क्या हो गया, इतनी ज़्यादा इधर हवा चल रही है इतनी तेज़ कि आप देख लें। ये रोड के ऊपर से जो है ना कैसे रेत जो है ना सनसेट जा रही है, कैसे हवा में घूम रही है रेत। आज हम जा रहे हैं रिक F16 पे, तो आपको रिक भी दिखाएंगे। ये रोड जो है ना, ये रामपुर ने रोड नया बनाया है। पहले जो इसका रास्ता था वो डेजर्ट, तकरीबन 50 किलोमीटर जो है ना फुल स्किड रोड था। अभी जो है ना ये एक शॉर्टकट रास्ता इन्होंने बनाया है, ये सीधा इधर रिफाइनरी में जाता है, तो बहुत अच्छा, यानी कारपेट रोड है, गाड़ी सही भागती है। इधर 120 पे जाते हैं पूरा इसमें। इसकी गाड़ी को मुझे ये जो चीज़ है ना, ये बटन बहुत प्यारे लगे हैं पियानो स्टाइल में। बाकी ऑफ रोड के लिए जो है ना स्किड रोड में मज़ा नहीं है, इसमें उछलती बहुत है। वेट बाहर से इतनी बड़ी है इसकी शेप, आइलेक्स से ज़्यादा बड़ी शेप है इसकी, लेकिन ना हल्की है गाड़ी। बस सीधे रास्तों में मज़ा करती है, उसके रोड में नहीं मज़ा करती। अभी हम, क्योंकि इस गाड़ी पे मुझे एतबार नहीं है, अगर इस गाड़ी की जो है ना स्किड रोड पे अगर मुझे मज़ा आता चलाने में, तो मैं आपको जो है ना डेजर्ट सफारी पे करके दिखाता फिर कैसे चलती है गाड़ी डेजर्ट में। लेकिन इसमें एतबार नहीं है, किसी वक्त भी स्टक हो सकती है डेजर्ट में, क्योंकि मज़ा नहीं आ रहा इसमें। हल्की गाड़ी एंजॉय करें रोड को। आज हमने बड़े दिनों बाद व्लॉग बनाया, पता ही नहीं है, आप लोग देखते भी नहीं है, तो हम भी जो है ना अपलोड ऐसे भी अपनी याददाश्त सेव करने के लिए, यादें सेव करने के लिए हम भी यूट्यूब पे डाल देते हैं। एक न एक दिन तो देख ही लेंगे तो लोग, क्या कहते हो लोगों, जो देखने वाले दोस्त हैं। लेग स्पेस भी इसकी अच्छी आई है, डोर हैंडल वगैरह सब कुछ। ये इसका 4x4 का गेयर है। तो ये इसका आर्म रेस्ट है। गाड़ी बिल्कुल ब्रांड न्यू है, इतनी ज़्यादा चली नहीं है, 16,540 किलोमीटर चली है गाड़ी अभी। चलो सही है दोस्तों, अल्लाह हाफिज़। जिसे देखना हुआ देख लेना। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना सब ख्याल रखें, गुड बाय।